हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि आप अपने यूट्यूब एप्लीकेशन पर किसी भी अपनी स्टोरी या फिर वीडियो अपलोड कर रहे हो दोस्तों, तो आपको यहाँ पर इस प्रकार से आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। नहीं आ रही है, मतलब वाइब्रेट बंद हो चुका है दोस्तों। और ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है दोस्तों? अगर आपको यूट्यूब एप्लीकेशन पर वीडियो अपलोड करते वक्त आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों, तो ये क्या प्रॉब्लम है, इसको कैसे सॉल्व करते हैं एंड इसको कैसे ठीक करते हैं दोस्तों? ये एक बग है दोस्तों एंड ग्लिच है। क्या होता है कि हम वीडियो अपलोड करते हैं तब ये आवाज़ नहीं आती है दोस्तों, एंड इसके बाद में हम अपलोड कर देंगे, फिर हम किसी दूसरे अन्य व्यक्ति के मोबाइल से हम सुनेंगे तो वहाँ पर आवाज़ आएगी, पर यहाँ पर अभी ये साउंड बंद हो चुका है दोस्तों। तो ये अल्ट्रा मोड है दोस्तों, ये ऑन हो चुका है, तो अब ये प्रॉब्लम आपको आ रही है। तो आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ से बैक होने होते हैं इसको सही करने के लिए। इससे पहले आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना है। और इसी के साथ चलते हैं हम अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन पर। और यहाँ पर जाने के बाद में दोस्तों आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद में दोस्तों जैसे अपडेट आ रहा है, अपडेट कर लेना है इसको। इतना करने के बाद में यहाँ से आप